आज मेरे पास एक्टिवा आई है। एक्टिवा BS6 है, 125। और इसमें एक प्रॉब्लम था, एक आवाज़ आ रहा था किटकिटाने का। वो आवाज़ के लिए आप देख सकते हो कितना क्या क्या चीज़ें खुली हुई है। ज़रा दिखाओ, ज़रा इधर सामान दिखाओ। पहला तो इसका बॉडी दिखाओ। पहला मेरे को बॉडी में डाउट था तो बॉडी खोल के साइड में कर दिया है। दूसरा चीज़, क्लच के अंदर डाउट था तो क्लच भी खोल के साइड में कर दिया है। फिर भी हमारा आवाज़ जो है कि जैसा का तैसा ही था। लास्ट में हमारा ये दिखाओ इधर, लास्ट में हमारा आवाज़ क्लियर हुआ इसके ऊपर। ये हमारा साइलेंसर का पत्रा है, बारीकी से दिखाओ ज़रा, यहाँ देखो। ये हमारा पत्रा जो है यहाँ टच हो रहा था और किटकिटाने का किटकिट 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 आवाज़ कर रहा था। और ऐसा लगा कुछ लोखंड बज रहा है अंदर। और काफ़ी टाइम से, कम 3-4 घंटे से मैं परेशान हूँ और चेक कर रहा था। लास्ट में जाके प्रॉब्लम निकला, वो उसका प्रॉब्लम यही था। ये मैकेनिक लोग के लिए बहुत टफ रहता है कोई भी चीज़ प्रॉब्लम ढूंढना। और प्रॉब्लम ढूंढने के बाद, इतना मेहनत करने के बाद प्रॉब्लम मिला तो बहुत खुशी की बात है, क्योंकि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ठीक है, थैंक यू।